ये शाम का दिलकश मंजर के साहिल और समंदर कहते हैं आप न जाए हम पर ये करम फरमाए। मेरे साथ अन्याय हुआ है। ये शाम का दिलकश मंजर ये दुख का खत्म नहीं होता बे। कहते हैं आप न जाए हम पर ये करम फरमाए। सुनिए तो कहती है बल खाती लहरें। भाई यहाँ पे क्या हो रहा है? भाई यहाँ पे क्या हो रहा है? देर से ठहरे